हेलो एवरीवन, आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे और रिव्यू भी देंगे एक साउंड बार का, जिसका नाम है FND कंपनी का FND T200X, जिसका ऑनलाइन प्राइस है 6,999 रुपए। अभी के समय में इसका प्राइस कम या ज्यादा हो सकता है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप वहां से चेक कर सकते हैं। मेरा इस साउंड बार को यूज करे हुए अप्रोक्स 1.5 साल लमसम हो गया है। मैं बताऊंगा कि इतने दिनों में मेरा इस प्रोडक्ट के साथ क्या एक्सपीरियंस रहा है, क्या इसको लेना चाहिए कि नहीं, और सबसे जरूरी बात इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। तो आज की इस वीडियो में आप सबका डाउट क्लियर कर देंगे, किसी दूसरे वीडियो में जाने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस साउंड बार में ब्लूटूथ 5.0, ये देखिए थोड़ा पुराना हो गया है तो इसका रेफर भी अब धीरे धीरे उखड़ने लगा। इसमें पूरा मॉडल नंबर लिखा हुआ है T200X 7000 वाट PMPO। 2 स्पीकर के साथ ही आता है। इसमें ब्लूटूथ, FM और बाकी USB, ये देखिए यहाँ पे USB है। इसके साथ हम लोग मल्टीमीडिया गाना भी बजा पाएंगे और बाकी साउंड बार के जैसा यूज भी कर पाएंगे, टीवी में भी कनेक्ट कर पाएंगे। और इसमें एक मेन चीज़ है इस साउंड बार में, जो हम आपको लास्ट में बताएंगे। और इस साउंड बार के साथ 1 साल का कंपनी की तरफ से वारंटी आता है। ये है FND T200X साउंड बार। ये 2 स्पीकर के साथ आता है, जिसको आप स्टैंड में लगाकर या साउंड बार के टाइप के वॉल माउंट भी करवा पाएंगे, और वो अभी मैं आपको वॉल माउंट करके दिखा दूँगा। इसका मटेरियल प्लास्टिक का आता है। इतने दिनों में बस माइनर सा स्क्रैच आया है, जो मेरे गलती से ही हुआ है। जैसे वॉल माउंट करते टाइम थोड़ा सा ये मेरे से ही गिर गया था, तो जिसके वजह से थोड़ा बहुत स्क्रैचेज इसमें आए होंगे। और भी ये वॉल माउंट करते समय पिन में लगाते समय थोड़ा सा स्क्रैच आया है। बाकी इसका क्वालिटी काफ़ी मस्त है। और ये दोनों जो स्पीकर है, इसका कनेक्शन वायर के थ्रू जाता है, ये वायरलेस नहीं है। तो इस साउंड बार को देखें तो इसका सामने से फंक्शन कुछ सिंपल सा है, जिसमें ये पावर बटन है, ये जिससे ऑन और ऑफ हो जाएगा। ऑन होगा तो इसमें लाइट जल जाएगा। बाकी ये मोड का है, ये ऑटोमेटिक खुद ब खुद मोड चेंज हो जाएगा। तो ये FM, ये USB और ये ऑक्स है। ये बाकी डायरेक्ट ब्लूटूथ में स्विच करना है तो ये डायरेक्ट है। बाकी ये गाना पहले, ये स्टॉप और स्कैन करने के लिए, और ये नेक्स्ट। मेरा इतने दिनों में ये बस ये पहले ये इसको दबाते थे तो इसमें वॉल्यूम अप होता था और ये वॉल्यूम डाउन होता था, जो कि अब ये बटन काम नहीं कर रहा है, क्योंकि इस बटन का कुछ यूज भी नहीं करते थे, फिर भी ख़राब हो गया। तो खैर इसका कोई उतना यूज नहीं है। मेरे पास ये रिमोट है और रिमोट प्रॉपर वर्किंग है और काफ़ी गुड क्वालिटी है इस रिमोट का भी। ये देखिए, ये रिमोट पूरा प्रॉपर वर्क करता है। और ये रिमोट का लुक कुछ ऐसा है, जिसमें 2 बैटरी लगता है। इस साउंड बार का जो मटेरियल है ये वुड का है। ये जो स्पीकर है इसका क्वालिटी प्लास्टिक का है। और इधर साइड से ये एक एयर एडजस्टर है, जिसमें एक अंदर के साइड ये जाला लगा हुआ है, जिससे चूहों का घर बनने से बच जाएगा। ये थोड़ा महंगा है तो थोड़ा बच जाएगा, बर्बाद नहीं होगा। तो इसलिए ये FND ने जो दिया है ये काफ़ी अच्छा दिया है, सोच समझ के दिया। बाकी अगर इस साउंड बार के नीचे की तरफ देखिए तो ये देखिए, मैं हल्का सा दिखा देता हूँ। ये है इसका 8 इंच का सबवूफर। इसी से पूरा धूम धड़ाका होता है और काफ़ी मस्त धूम धड़ाका होता है। ये देखिए, इतना धूम धड़ाका होता है कि ये एक जो पेंच है, ये पेंच निकल गया और मुझे पता नहीं चला। अभी वीडियो बना रहा हूँ तब पता चला। और अब साउंड बार के पीछे की तरफ देखें तो ये साउंड बार के पीछे की तरफ 2 स्विच आता है, जिसमें एक ट्रेबल के लिए है और एक बॉस के लिए है। ये यहाँ से हम लोग ट्रेबल बॉक्स फंक्शन कर सकते हैं। तो ये तो मैं पूरा फुल करके रखता हूँ, इधर से कुछ ज़रूरत ही नहीं पड़ता, इसका साउंड ही वैसा है। बाकी ये इनपुट के लिए अगर टीवी में हम लोग हेडफोन के थ्रू बजाएंगे
ऑडियो जैक के थ्रू, तो इसमें हम उसका आउटपुट ले लेंगे और बाकी ये दोनों साउंड बार का ये इनपुट और आउटपुट, बस सिंपल सा इंटरफेस है। बाकी यहाँ से पावर ऑन और ऑफ करने के लिए ये है। अब ये पावर बटन है, ये पावर ऑन करते हैं ये ऑन होता है। ये डायरेक्ट लाइट देने पर ये ऑन नहीं होता है, इसके लिए रिमोट का ज़रूरत पड़ेगा। जब भी ये लाइट ऑफ हो जाएगा फिर आएगा तो फिर आपको ये ऑन करना ही पड़ेगा, बिना ऑन किए हुए ये ऑन नहीं होगा। तो अब मैं ब्लूटूथ के माध्यम से इस साउंड बार को प्ले करता हूँ और आपको इसका साउंड चेक करके दिखाता हूँ कि इसका साउंड कैसा है। फिर मैं बताता हूँ कि ये इसका आवाज़ कैसा है, इसको लेना चाहिए कि नहीं। आप लोग साउंड को सुनते समय हेडफोन का यूज करिए, इससे आपको बेटर क्वालिटी का पता चलेगा। और अभी इसका साउंड देखिए। ऑलराइट, सो अब आते हैं फाइनल रिजल्ट पर। यह साउंड बार में एकदम 100% प्योर साउंड आता है, न ज़्यादा भद्दा आवाज़ आता है और न ट्रेवल ही ज़्यादा है। बाकी बॉस का तो कहना ही नहीं है, जैसे कि आप लोगों ने साउंड सुना, लाजवाब है एकदम। और बाकी आप इसका धम्प तो देख ही सकते हैं, मैंने अपना माइक रखा था जो गजब बम्प कर रहा था। बाकी इसको जब प्ले करिएगा, कोई भी जब भोजपुरी गाना बजाएगा तो दिल खुश हो जाएगा। जब आप सुनेंगे इसे तो आप एकदम कहना ही नहीं है। बाकी छोटे मोटे पार्टी में आपको डीजे करने का ज़रूरत ही नहीं है, ये एनफ है पार्टी के लिए। लोग आपसे ज़रूर एक बार पूछेंगे कितने में लिया। जिनको भी लेना है बेफिक्र होकर ले सकते हैं और साउंड चेक करके कमेंट में बताइएगा कि कैसा है। तो आज का वीडियो बस इतना ही है, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री राम।